हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी में आप सभी का वेलकम है। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कंटिन्यूस ब्लीचिंग। यानी कंटिन्यूस ब्लीचिंग क्या होती है? ये हमारी होती है कि बार बार डकार आना या लगातार डकार आना। ये किस वजह से आती हैं हम ये आज पढ़ेंगे। तो इसमें हम पढ़ेंगे सबसे पहले इसका कॉजेज़ क्या होते हैं, यानी इसके क्या कारण होते हैं जो हमें ब्लीचिंग होती है, और इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, क्या क्या लक्षण होते हैं, और इसमें हम क्या क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं, और हम इसमें कौन कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सो गाइस, सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कंटिन्यूस ब्लीचिंग क्या होती है, यानी लगातार डकार आना क्या होता है। इसको हम डिफाइन कर लेते हैं। तो एसिड रिफ्लैक्स और गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लैक्स डिजीज ग्रिड कैन समटाइम कोज एक्सेसिव ब्लीचिंग बाय प्रमोटिंग इंक्रीज स्वेलिंग। एसिड रिफ्लैक्स और गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लैक्स एक बीमारी होती है, यानी एक डिजीज होती है जो कभी कभी स्वेलिंग को बढ़ा देती है और ज़्यादा डकार का कारण बन जाती है। उसके बाद हम बात करते हैं कि क्रोनिक ब्लीचिंग में ऑल्सो बी रिलेटेड टू इन्फ्लेमेशन ऑफ द स्टमक लाइनिंग ऑफ एन इन्फेक्शन विद हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, द बैक्टीरियम रिस्पॉन्सिबल फॉर सम स्टमक अल्सर। क्रोनिक ब्लीचिंग रिलेटेड होती है हमारी स्टमक इन्फ्लेमेशन से, और इन्फेक्शन होता है, और हेलिकोबैक्टीरियम रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे स्टमक अल्सर के लिए। यानी स्टमक जो अल्सर बनती है हमारी, ये बनती है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के कारण। तो ये थी गाइस हमारी कंटिन्यूस ब्लीचिंग। अब हम बात करते हैं इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, यानी इसके क्या कारण होते हैं जो हमें कंटिन्यूस ब्लीचिंग होती हैं। तो सबसे पहला इसमें है कि जब भी हम स्मोक करेंगे तो हमें ब्लीचिंग होने के चांसेस रहते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है च्युइंगम, यानी जब भी हम किसी भी चीज़ को चबाएंगे तो हमें क्या होता है, स्विमिंग होती है थ्रू द माउथ। और उसके बाद में शॉक ऑन हार्ड कैंडी, यानी हार्ड कैंडी को चूसने पर भी हमें ब्लीचिंग के सिम्टम्स हो सकते हैं। और नेक्स्ट है हमारा ड्रिंक कार्बोनेट और फिजी ड्रिंक, यानी हम ड्रिंक करेंगे कार्बोनेट और फिजी ड्रिंक को, तब भी हमें जो है कि इसका एक कोजेज बन जाता है ब्लीचिंग का। तो वेयर लॉस फिटिंग डी नेचर, हम वेयर करेंगे लॉस फिटिंग डी नेचर को। तो ये सभी थे इसके कोजेस। और एक कोजेस ये भी है कि पेट की कुछ डिजीज़ के, यानी बीमारियों के, यानी लैक्टोज इंटॉलरेंस, इरेटिबल बाउल सिंड्रोम, अल्सर जैसी बीमारियों के कारण गैस बनती है और डकार आती है। सो गाइस, अब नेक्स्ट में हम बात करते हैं सिम्टम्स। तो ब्लीचिंग के सिम्टम्स क्या होते हैं? तो इसमें सबसे पहले हमारे पास है कि इसमें डिहाइड्रिया हो जाता है, यानी इसका सबसे पहला सिम्टम्स है डिहाइड्रिया, यानी पानी की कमी के कारण भी हमें ब्लीचिंग्स हो सकते हैं। और परसेंटेंट और सेब्रल एब्डोमिनल पेन हो सकता है, यानी सेब्रल एब्डोमिनल पेन भी हो सकता है, ये भी एक सिम्टम्स है। और ब्लडी स्टूल, यानी स्टूल के अंदर ब्लड हो सकता है, यानी ब्लड आ सकता है स्टूल में। और थर्ड है हमारे पास चेंजेस इन द कलर और फ्रेक्वेंटी ऑफ स्टूल, यानी स्टूल का कलर चेंज हो सकता है इसमें। और यूनिटेंडेड वेट लॉस हो सकता है। और उसके बाद है हमारा नेक्स्ट चेस्ट डिस्कम्फर्ट, यानी डिस्कम्फर्ट फील होगा हमारे चेस्ट में। और लॉस ऑफ एपेटाइट और फेलिंग फुल क्विकली, हमारा लॉस हो जाएगा एपेटाइट का, और फुल ही हम फेलिंग करेंगे क्विकली। तो ये सभी थे इसके सिम्टम्स। और एक सिम्टम्स ये भी है कि जब भी हम खाना ओवर ईटिंग हो जाता है या कभी खाना ज़्यादा खा लेते हैं तो हमारे क्या होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम स्लो हो जाता है। तो उसी के कारण ये है कि बार बार हमें डकार आने लगती है। तो यही थे सब इसके सिम्टम्स। अब हम इसको प्रिवेंट या कह सकते हैं कि हम ट्रीटमेंट, सेल्फ ट्रीटमेंट किस तरह से दे सकते हैं विदाउट मेडिकेशन। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि अवॉइड स्वेल्विंग ऑफ एयर, यानी एयर को स्वेल्विंग करने से अवॉइड करेंगे। तो ईट स्लोली, यानी खाना बहुत धीमे धीमे खाएंगे और प्रॉपर तरीके से उसको चोविंग करेंगे, यानी उसको प्रॉपर तरीके से काट करके खाएंगे। अवॉइड ओवर ईटिंग ड्रिंक आइस और कोल्ड वाटर, यानी हमें अवॉइड करेंगे ज़्यादा खाने को, ज़्यादा खाना हो लाइक जैसे आइसक्रीम हुआ, कोल्ड वाटर हुआ, ये सभी को हम अवॉइड करेंगे। और उसके बाद में हमारा सबसे लास्ट है कि
क्लोज द माउथ वाइल ब्लीचिंग, यानी हम अपने फेस को माउथ व फेस को कवर कर लेंगे जब भी हमें ब्लीचिंग यानी डकार आएगी। इससे क्या होता है कि सामने वाले बंदे को या सामने वाले पर्सन को बुरा ना लगे। अब हम बात करते हैं मेडिकेशन की। तो इसमें सबसे पहली मेडिकेशन हम लेंगे टैबलेट, इसका नाम है पेरिनोम, जो कि आती है हमारी 10 mg में। और ये पेरिनोम जो है एक ब्रांड नेम है, और इसके अंदर जो सॉल्ट होता है वो होता है मेटोक्लोप्रामाइड और हाइड्रोक्लोप्रामाइड। और बेसिकली ये आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड नेम यानी डिफरेंट डिफरेंट नेम्स आपको मार्केट में अवेलेबल हैं। और इसकी अगर हम डोज की बात करें तो इसकी डोज है टेक 3 times वंस अ डे, यानी हम इसको दिन में 3 बार ही, एक दिन में 3 बार ही ले सकते हैं। यानी लैटिन टर्म में बात करें तो हम इसको TDS ले सकते हैं, यानी कि हम सुबह दोपहर शाम के तौर पर हम इस टैबलेट को ले सकते हैं, जिसका नाम है पेरिनोम और जो कि आती है 10 mg में। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, जो कि है गेनाटोन 50 mg टैबलेट। और इस टैबलेट का जो ब्रांड नेम है वो गेनाटोन है, और ये 50 mg में आती है। और इसके अंदर जो सॉल्ट है वो है एट्रोप्राइड हाइड्रोक्लोराइड, यानी इस ये डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड नेम से आपको मार्केट में अवेलेबल हैं, और डिफरेंट डिफरेंट कंपनी से आपको मिल जाएंगी। जैसे कि ये जो अभी डिस्प्ले पे शो हो रही है ये तो आपकी अबाउट कंपनी की है। अगर हम अब इसकी डोज की बात करें तो इसको हम टेक 3 times वन डे, यानी एक दिन में इसको भी हम 3 बार ले सकते हैं। और लैटिन टर्म की अगर बात करें तो हम इसको TDS के तौर पर हम ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टैबलेट, इसका नाम है 81, जो कि हमें 1 mg में अवेलेबल होती है। और अगर हम इसके ब्रांड नेम की बात करें तो इसके ब्रांड नेम है एटिवम। और इसके साल्ट की अगर बात करें तो इसके अंदर साल्ट होता है लोराजेपम, जिसका काम होता है हमें सैडनेस और स्लीपिंग कोज करना। और हम इसको, ये आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन इसके डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड नेम बाकी हो सकते हैं, लेकिन इसके अंदर जो साल्ट होता है वो एक ही होता है, लोराजेपम। और अगर हम अब इसकी डोज की बात करें तो हम इसको दिन में सिर्फ 3 बार ले सकते हैं, यानी कि TDS, यानी हम इसको सिर्फ दिन में 3 बार ले सकते हैं, जैसे कि सुबह दोपहर शाम। और ये आपको 81 टैबलेट सिर्फ 1 mg में ही, इस नाम से आपको 1 mg में अवेलेबल होती है। हम बात करते हैं नेक्स्ट, जो कि है कैप्सूल ओमेस डी। ये आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल हैं। और इसके अंदर अगर हम बात करें इसके साल्ट की तो इसके अंदर ओमेप्राजोल होता है, जो कि ज़्यादातर यूज करते हैं हम इसको हार्ट बर्निंग में, यानी सीने की जलन में, ड्यू टू एसिडिटी के कारण जो होता है हमारी हार्ट बर्न, उसमें यूज करते हैं। लेकिन इसमें हम यूज़ कर रहे हैं एज अ गैस रिलीज सस्टेन के लिए। तो हम अगर इसकी डोज की बात करें तो हम इसको ले सकते हैं टेक अ 1 time ऑन वन डे, यानी एक दिन में हम इसको एक ही बार ले सकते हैं। लैटिन टर्म की अगर बात करें तो हम इसको दिन में सिर्फ एक ही बार ले सकते हैं, जैसे कि OD के तौर पर ले सकते हैं। और यह आपको डिफरेंट डिफरेंट नाम से मार्केट में अवेलेबल है, और इसके अंदर साल्ट होता है ओमेप्राजोल।